हेलो दोस्तों, कैसे हैं? मैं हूं आशीष और आपका स्वागत करता हूं टेक जानकार में। आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं। आज मैं इस वायरलेस स्पीकर का रिव्यू करने वाला हूं, अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। इस स्पीकर को मैंने सिर्फ 1500 रुपए का खरीदा है अमेजॉन की एक सेल से, जो कि भी पिछले कुछ दिनों से चल रही थी। 1500 रुपीज का स्पीकर है। इसको मैं आज रिव्यू करूंगा और प्लस आज हम ये देखेंगे कि ये कितना अच्छा चलेगा इस Xiaomi के 2500 रुपए के वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर के साथ में। इसके साथ कंपैरिजन इसका करेंगे, डायमेंशंस का प्लस इसके परफॉर्मेंस का। वैसे मैं आपको बता दूं, मैं इस ब्लूटूथ स्पीकर को लगभग 1 साल से यूज कर रहा हूं और आई एम वेरी हैप्पी विद द परफॉर्मेंस। मैं इससे बहुत खुश हूं। तो चलिए अभी बात करते हैं हम इस साउंड बॉट के बारे में। ये जो स्पीकर है, अगर हम इसके बॉक्स पे देखें तो यहाँ पे ब्रांडिंग है साउंड बॉट की। इसका मॉडल नंबर है SB571 प्लस। इस स्पीकर के बारे में काफी पॉजिटिव रिव्यूज हैं अमेजॉन पे, इसलिए मैंने इसको खरीदा है। सबसे अच्छी चीज ये है इस स्पीकर की, इसके अंदर 6 वॉट और 6 वॉट के डुअल ड्राइवर्स दिए हुए हैं। मतलब 12 वॉट का इसका टोटल आउटपुट है, तो काफी लाउड होगा ये स्पीकर। प्लस इसके अंदर काफी डीप बेस है, ये आप देख सकते हैं। इसमें फ्रंट में भी इसका ब्रांडिंग दिया है डीप बेस का, प्लस हर साइड में इसको डीप बेस ब्रांडिंग दिया हुआ है ना, डायनामिक डीप बेस का। प्लस इसमें फीचर्स में भी इसका बताया गया है, इसके अंदर डीप बेस का, डायनामिक डीप बेस आप ये देख सकते हैं। चलिए पहले इसका हम अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बाद इसका रिव्यू करेंगे। दोस्तों, अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो ये इसके अंदर ब्लूटूथ तो है ही है। इसमें बिल्ट इन माइक है, आपके फ़ोन वगैरह को अटेंड करने के लिए 12 घंटे तक का प्लेबैक टाइम बता रहा है। इसमें आप 3.5 mm के ऑक्सिलरी केबल को भी इनपुट दे सकते हैं। साउंड इसका काफ़ी क्लियर बताते हैं। 12 वॉट का आउटपुट है इसका, 1000 mAh की रिचार्जेबल बैटरी है, 40 mm के ड्राइवर्स हैं और हैंड्स फ्री कॉलिंग तो मैंने आपको बता ही दिया। ओवरऑल चलिए देखते हैं कैसा है ये अभी। इसको ओपन करते हैं। नाइस। अच्छा, इसके साथ में आ गया ये तो। इसको फिलहाल हम अलग रखते हैं, देखते हैं बॉक्स में बाकी चीज क्या क्या है। एक USB टू माइक्रो USB केबल है चार्जिंग के लिए, और एक ऑक्सिलरी केबल है, थोड़ा सा रीडिंग मटेरियल। इसको फिलहाल हम रख के साइड में कर देते हैं एंड लेट अस हैव अ लुक एट द स्पीकर। इसके प्लास्टिक फिल्म ये निकालते हैं अपन। मुझे बड़ा मजा आता है ये नए रैपर्स हटाने में। दिखने में तो अच्छा है, थोड़ा फ्लिम्जी है। सॉफ्ट रबर टच मटेरियल है ऊपर और नीचे, पीछे भी। बस एक साउंड बॉट का यहाँ पे पीछे की तरफ एक मार्किंग दिया हुआ है ब्रांडिंग का। ऑन ऑफ का स्विच है, यहाँ पे ऑक्सिलरी का इनपुट है और माइक्रो USB चार्जिंग का स्लॉट है। ऊपर की तरफ ये सारे कंट्रोल बटन्स दिए हुए हैं, वॉल्यूम प्लस माइनस का, ट्रैक, प्ले, पॉज एंड फॉरवर्ड और बैकवर्ड करने के लिए, और ये शायद कॉल्स रिसीव करने और एंड करने के लिए होगा। अगर देखें तो मैं अभी तक एक यूज कर रहा हूँ अपना मी का पोर्टेबल स्पीकर है ये, ब्लूटूथ मी का। अगर इसके साथ में यहाँ पर कंपेयर करें तो आप देख सकते हैं ये ऑल्दो साइज में, लेंथ में लगभग बराबर है, हाइट में भी लगभग बराबर है, लेकिन विड्थ में काफी ये मी का काफी छोटा है, काफी पतला है, और साउंड बॉट जो है लगभग इसके 2 गुना होगा। देखते हैं कि अब ये साउंड कैसा होगा इसका, क्या ये साउंड में भी डबल होगा इस मी से? आइए देखते हैं।
दोस्तों ओवरऑल अगर हम बात करें तो साउंड क्वालिटी में दिस इज ओके। अगर हम लाउडनेस की बात करें तो काफी लाउड जाता है ये, लेकिन इसके अंदर जो डायनामिक डीप बास इन्होंने इतना ज्यादा बताया, इतना ज्यादा मार्केटिंग किया है, उतना ज्यादा बेस है नहीं है इसका। ऑल्दो एक छोटे सा रूम में, जैसे मेरा रूम है अभी 15x12 का रूम है, तो इसके लिए पर्याप्त है, ये बहुत अच्छे से आपका काम करेगा। लेकिन अगर आप बेस लवर हैं तो आपके लिए ज्यादा अच्छा नहीं है। ऑल्दो मैं ये नहीं कहूंगा कि ये बुरा है, एक्सेप्टेबल है, एंड 1500 की रेंज में बहुत ही अच्छा आपके लिए ये एक ऑप्शन हो सकता है। मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन पे, अगर आप चेक करना चाहें, जाके खरीदना चाहें तो आप इस लिंक के थ्रू जा सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें टेक जानकार के साथ। थैंक यू।